नमस्कार मैं हूं आपका अपना शांति कुमार आप देख रहे हैं की लाइन टाइम्स तो आइए देखते हैं कुछ खास खबरें चंद्रपुर जिले में बढ़ती आपराधिक गतिविधियों गोलीबारी व मालू परिवार का मुद्दा वरेटीवार ने विधानसभा में उठाया महाराष्ट्र में बहुवर्जित बल्लारपुर के मालू परिवार पर बार बार सूरज गुप्ता द्वारा होते हमलों का मुद्दा विरोधी पक्ष नेता विजय वडेट्टीवार ने महाराष्ट्र की विधानसभा में उठाया उसी प्रकार चंद्रपुर के रघुवंशी कॉम्प्लेक्स में अमन आंदेवार पर दिन दहाड़े गोली मारी गई और आरोपी अब तक पुलिस गिरफ्तार से बाहर होने का मुद्दा विधानसभा में गूंज रही है उसी प्रकार सात जुलाई को दिन दहाड़े तीन अज्ञात हमलावर देशी कट्टा लहरा कर अपनी दशरथ बनाते हुए दुकान में घुसकर पेट्रोल बम बरसाते हुए घायल करके भाग निकलते स्थानीय व्यापारियों ने लगातार चार दिनों से अपनी दुकान बंद कर आरोपी सूरज गुप्ता की गिरफ्तारी की मांग कर रहे इसके देर वर्ष पूर्व भी सूरज गुप्ता ने मालू की कपड़े की पूरी दुकान जलाकर राख कर दी जिससे आज तक पुलिस ने गिरफ्तार नहीं कर पाई सूरज गुप्ता अपनी बेल के लिए हाई कोर्ट तथा सुप्रीम कोर्ट तक के चक्कर लगा रहे उसकी बेल अर्जी खारिज होने की जानकारी सामने आई है आइए देखते हैं कि विधानसभा के विरोधी पक्ष नेता विजय वडेटीवार दोनों विषय को लेकर क्या कहते हैं महाराष्ट्र से संतोष बड़केलवार की रिपोर्ट पूर्वी मनसेच्या कामगार सेनेच्या जिल्हाध्यक्षावर गोळीबार झाला त्यानंतर बल्लारपूरमध्ये बांबेक पेट्रोल बांब आणि कट्ट्यातून गोळीबार केला अध्यक्ष महोदय कायदा सुव्यवस्थेचा विषय निर्माण झाला खरं म्हणजे हे जे बल्लारशामध्ये जे काही गोळीबार झाला अध्यक्ष महोदय त्या तो आरोपी तडीपार होता तो आरोपी गुटखा आणि अवैध व्यवसायात गुंतला होता तो तरीपार असलेला आरोपी आठ दिवसापासून त्या शहरात होता याची सूचना दिली गेली ज्या मालू नावाच्या व्यक्तीवर हे जे त्याच्या प्रतिष्ठानावर दुकानावर जे काही बॉम्बस्फोट स्फोट आपल्या फेकला गेला पेट्रोल बॉम्ब अध्यक्ष महोदय इतका गंभीर विषय आहे तो ते दुकान जळवा ते वाचलेत त्याच्या पायाला गोळी लागली आणि या पीआयनी तिथल्या कुठलीच कारवाई केली नाही तुम्ही हमारे रेनल को लाईक सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस कीजिए और हमारे चैनल से जुड़े रहिए